तो गाइस सबसे पहले इंस्टाग्राम का वीडियो देखो, फिर इसका फनी कमेंट्स पढ़ते हैं। लेट्स गो। अरे बाप रे, अमेरिका क्या कहता था? क्या हो तुम? आज हम कहते तू क्या है बे? ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। रुको जरा, सबर करो। तो चलिए शुरू करते हैं। धरती संकट में है भाई। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। नारद मुनि और ब्रह्मदेव फुल मजे ले रहे हैं। मतलब वो अलग ही लेवल का बंदा था। भगवान ना नर्क में पहुंचने वाले लोग। अरे बाप रे।